हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको बताने वाला हूँ कैसे आप अपने नाम का रिंगटोन बना सकते हैं कि अगर आपके पास कोई कॉल आए तो आपके नाम से रिंगटोन आए, मतलब आपको नाम लेकर आपसे बोले कि आपका फ़ोन आया है, ऐसा कुछ रिंगटोन। तो मेरा नाम है साथ, आप देख रहे हैं चैनल टेक्नो साथ। तो चलिए शुरू करते हैं इस इंट्रो के बाद। फ्रेंड्स, सबसे पहले आपको जाना है अपने ब्राउज़र पे। ब्राउज़र पे जाने के बाद आपको सबसे पहले लिखना है FDMR। उसके बाद आपको जिस नाम से रिंगटोन बनाना है वो नाम लिख लें। तो मैं अपना नाम लिख देता हूँ साद। उसके बाद इंटर कर लें। उसके बाद आपको एक सबसे पहले जो साइट है आप उस पर क्लिक करें। तो आप देख सकते हैं आप fdmr.mobi की नाम की एक साइट खुल चुकी है। अब हमें यहाँ से अपना रिंगटोन डाउनलोड करना है। तो अब मुझे यहाँ पे देख सकते हैं डाउनलोड का बटन दिया हुआ है, डाउनलोड के बटन पे क्लिक करना है। जैसे ही आप डाउनलोड के बटन पे क्लिक करेंगे आपका डाउनलोडिंग के पूछ रहा है आपके सेव कहाँ करना है। तो मैं इसे सेव कर देता हूँ डेस्कटॉप पे। डेस्कटॉप पे सेव कर देता हूँ मैं इसे। उसके बाद सेव कर देता हूँ मैं। अब स्टार्ट डाउनलोड कर देता हूँ। तो अब देख सकते हैं ये हो चुका है, डाउनलोड स्टार्ट हो चुका है। अब मैं आपको ओपन करके दिखाता हूँ कि कैसा क्या आवाज़, किस तरह का ये म्यूज़िक है। Mr. Sad, please pick up the phone. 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 तो आपने देखा कैसे ये आपके नाम का रिंगटोन बन गया है। इसमें किस तरह से आपने अपने नाम के जैसा रिंगटोन बना लिया। उसके बाद आपको और भी बहुत सारे ऑप्शन मिल जाते हैं। जैसे आप इसी पे गूगल क्रोम पे देखेंगे तो आप यहाँ पे लिखा हुआ है अस्सलाम वालेकुम मोहम्मद साद, कोई आपको दिल से याद कर रहा है, और एक्सक्यूज़ मी साद प्लीज़ पिक अप द फ़ोन। तो बहुत सारे आपको ऑप्शन मिल जाते हैं अलग अलग तरीके से, आप अपनी मर्ज़ी से चॉइस करके डाउनलोड कर सकते हैं। लेकिन आपको बस ध्यान ये रखना है कि आप पहले FDMR लिखें, उसके बाद अपना नाम लिख दें। बस उसके बाद आपको जो लिंक मिलेगी आप उसे क्लिक करके उसे डाउनलोड कर सकते हैं। FDR का मतलब होता है फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंगटोन्स। जी हाँ, FDR का मतलब फ्री डाउनलोड मोबाइल रिंगटोन्स होता है। तो आप उस साइट पे जाके आप इसे डाउनलोड कर सकते हैं। तो इसी तरीके से आप बहुत सारे दूसरे नाम का भी रिंगटोन बना सकते हैं। तो मुझे उम्मीद है कि आपको वीडियो अच्छी लगी होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक और शेयर कर दीजिएगा, और मेरे चैनल को इसी तरह सब्सक्राइब कर दीजिएगा, क्योंकि इसी तरह की मैं टिप्स एंड ट्रिक्स और टेक्नोलॉजी की वीडियो लाते रहता हूँ।